मेरे प्यारे दोस्तों, मधुरलता चौधरी का प्यार भरा नमस्कार। कैसे हैं आप लोग? आशा करती हूँ कि आप लोग भी स्वस्थ एवं खुश हैं। तो आइए फ्रेंड्स, सुनते हैं एक कविता। मैं हर रोज़ आप लोगों को एक कविता सुनाती हूँ, तो फ्रेंड्स आज फिर मैं आप लोगों को सुनाने जा रही हूँ एक नई कविता। गलत होते देखकर भी मैं उसे सही मानती रही, मुस्कुराती रही। गलत होते देखकर भी मैं उसे सही मानती रही, मुस्कुराती रही। मैं हमेशा हर बार गलतियों को देखकर भी उसे माफ़ करती रही। गलत होते देखकर भी मैं उसे सही मानती रही, मुस्कुराती रही। मैं हमेशा हर बार गलतियों को देखकर भी मैं उसे माफ़ करती रही। गलत होते हुए भी मैं उसे गलत कह न सकी। गलत होते हुए भी मैं उसे कभी गलत कह न सकी। हिम्मत नहीं थी मेरे पास उसे छोड़कर उससे दूर जाने की। हिम्मत नहीं थी मेरे पास उसे छोड़कर उसे दूर जाने की। बिखरते रिश्तों को मजबूत करना था। बिखरते रिश्तों को भी मजबूत करना था। कुछ नई कोपलों का सहारा बन उन्हें मजबूत बनाना था। कुछ नई कोपलों का सहारा बन उसे मजबूत बनाना था। हर रिश्तों को बखूबी निभाना और उन्हें बचाकर नया मुकाम देना था। हर रिश्ते को बखूबी निभाना और उन्हें बचाकर नया मुकाम देना था। वो कोमल कोपलें जो मैंने बचाई थी, अब मैं खुद उनके सहारे हो गई हूँ। वो कोमल कोपलें जिन्हें मैंने बचाकर मजबूत बनाया था, अब मैं खुद उनके आश्रित हो गई हूँ। वो बनकर विशाल वृक्ष हो गए हैं। वो बनकर विशाल वृक्ष हो गए हैं। सहारा बन गई मैं खुद उनका। मेरी उम्मीदें उनसे जुड़ गईं। मेरी उम्मीदें उनसे जुड़ गईं। वो बन गया था एक वृक्ष। मेरी उम्मीदें उनसे जुड़ गईं। झुकती थी सिर्फ उनके लिए ही मैं। झुकती थी हर बार मैं सिर्फ उन कोपलों के लिए ही। वो मेरी कमज़ोरी नहीं थी। झुकती थी मैं हर बार उन कोपलों के लिए ही। वो मेरी कमज़ोरी ही थी। चलते राहों में मैं थक कर बैठ गई हूँ। चलते चलते राहों में मैं अब थक कर बैठ गई हूँ, एक विशाल वृक्ष की छाया में। चलते चलते मैं अब थक कर बैठ गई हूँ, एक विशाल वृक्ष की छाया में, जिसको सींचा था मैंने अपने हाथों से। जिसको सींचा था मैंने अपने हाथों से। बैठ गई हूँ मैं अब उस विशाल वृक्ष की छाया के नीचे। जो कभी अपना था वो सिर्फ मेरी बर्बादी का सीख था। जो सिर्फ मेरा अपना था वो मेरी बर्बादी का सीख था। बिखरों को समेटने के लिए सहती थी मैं सब। बिखरों को समेटने के लिए मैं सहती थी वो सब जो मेरे हिस्से में भी न था। बिखरों को समेटने के लिए भी मैं सहती थी वो सब जो मेरे हिस्से में न था। फ्रेंड्स, मेरी ये कविता अगर आप लोगों को अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें। और मेरी इन कविताओं को सुनने वाले मेरे प्रिय आप सभी को मेरा तहे दिल से शुक्रिया।